एक दिन एक बिल्ली कहीं जा रही थी कि उसे रास्ते में एक इंसान का बच्चा मिला। बिल्ली उसे देखकर बहुत खुश हुई और अपने साथ घर ले आई। बिल्ली ने स्टोर से दूध खरीदा और बच्चे को पिलाया। वक्त गुजरता गया और बच्चा बड़ा होने लगा। बिल्ली उसे रोज स्कूल लेकर जाती, वापस आकर उसके साथ खेलती और हर वक्त उसका ख्याल रखती। वो दोनों एक दूसरे के बेहतरीन दोस्त बन गए।